आप इस वीडियो में ऐसे फोबिया के बारे में जानोगे दैट विल अमेज यू रियली। फर्स्ट ऑफ ऑल टेल मी, आर यू अफ्रेड ऑफ ब्यूटीफुल वुमेन? नो, यू आर डेफिनेटली अट्रैक्टेड बाय हर। बट वेनुस्ट्रोफोबिया एक ऐसा फोबिया है जिसमें मैन ब्यूटीफुल वुमेन से डरता है। वेनुस्ट्रोफोबिया से सफ़र करने वाला इंसान अगर किसी वुमेन से, किसी ब्यूटीफुल वुमेन से अकेले में बात करे तो उसे पैनिक अटैक्स आ सकते हैं। कुछ लोगों में ये इनहेरिटेड होता है, कुछ लोगों में ये डेवलप हो जाता है। साइकोलॉजी बताती है फोबिया तभी बनते हैं जब किसी पर्सन को किसी ऑब्जेक्ट के साथ डायरेक्ट नेगेटिव एक्सपीरियंस होता है। इस केस में भी हो सकता है कि ब्यूटीफुल वुमेन ने मैन को रिजेक्ट कर दिया हो या पब्लिकली उसकी इंसल्ट की हो। उसको लगने लग जाता है कि गुड लुकिंग वुमेन उसके लिए एक डेंजर है। एट लास्ट, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।